नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी एंड एग्जामिनेशन में। बहुत अच्छी खबर आप लोगों के लिए कि आप लोगों का हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का जो 62 पोस्ट है 2016 में, उसका रिजल्ट भी आ चुका है। मैंने भी कल एक वीडियो बनाया था, उसमें आप लोग अपना देख भी लीजिए कि आप लोगों का क्वालिफाई हैं कि नहीं क्वालिफाई हैं। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो इसमें आपको मैं आज बताने वाला हूँ कि आपका टाइपिंग टेस्ट कब होने वाला है। इसका डेट भी आ चुकी है, 100% आपकी डेट आ चुकी है और आपके मेल पे मैसेज आ भी गया है। यदि आप अपना मेल नहीं देखे हैं तो इस वीडियो को आप देख लीजिए। हो सकता नहीं आया होगा, लेकिन आ जाएगा। और नहीं आया होगा तो आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बस आप रिजल्ट पहले चेक करिए कि आप पास हो कि नहीं पास हो। यदि आप पास हो तो आप सभी लोगों को हमारी तरफ से कांग्रेचुलेशंस कि आप लोग इसमें क्वालिफाई हुए। आपका मेडिकल और स्किल टेस्ट सब कुछ कंप्लीट, आपको जॉब मिल सके। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। और यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर आप देख रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और ITP कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है किसी तरह का भी, और आपको कोई भी जानकारी चाहते हो तो मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं अपना व्हाट्सअप नंबर लिंक डिस्क्रिप्शन दे देंगे, वहाँ भी मुझे आप मैसेज कर सकते हैं। कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है सबसे पहले मैं आपको बता दूंगा। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपका कब से कब स्किल टेस्ट यानी कि टाइपिंग टेस्ट कब से कब होने वाली है। तो जैसा कि आपके ऊपर स्क्रीन में दिखाई पड़ भी रहा होगा, ऊपर देख लीजिए, यहाँ पर दिखाई पड़ भी रहा होगा एडमिट कार्ड फॉर रिक्वायरमेंट टू द पोस्ट ऑफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल DR 2017। और ये जो न्यूज़ आप लोगों को प्रोवाइड करा रहे हैं, यानी कि मुझे तो मैं तो बस एक जरिया हूँ आपको बताने के लिए। जो ये न्यूज़ उन्होंने मुझे स्क्रीनशॉट सेंड किए हैं वो रवि नाम है उनका। तो आदित्य रवि नाम है उनका। तो आदित्य रवि जी के द्वारा ही आपको ये चीज़ मिल पा रही है मेरे पास। तो मैंने इसको दिया नहीं है, बस उन्होंने मेरे पास सेंड किया है। तो इसलिए मैं आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ। और आज का उनका मेल आया था 1:07 पे, जो कि ITP की तरफ से है। तो मैं चलिए उस चीज़ को आपको बताते हैं। आपको सबसे पहले आता है डियर कैंडिडेट, आपको जो कि हेड कांस्टेबल CM DR 2017 इन ITP यू आर एडवाइज्ड टू डाउनलोड एंड प्रिंट योर एडमिट कार्ड फॉर ITP रिक्वायरमेंट वेबसाइट। जो कि आपकी वेबसाइट है उस पर आपको एडमिट कार्ड आ चुका, आप डाउनलोड कर सकते हैं। पर मैंने अभी चेक किया वो नहीं है। तो जैसे आता है मैं उस चीज़ को आपको बता दूंगा कि आप लोगों का एडमिट कार्ड आ चुका है। तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और अपना कोई भी चीज़ें जैसे कोई भी अपडेट होती है सबसे पहले आपको मैं बता दूंगा। दूसरा आता है, दूसरा नंबर पे आपका सबसे मेन चीज़ आपकी है जो कि स्किल टेस्ट ऑफ द रिक्वायरमेंट शेड्यूल 6/3/2019, यानी कि 6 मार्च से टू 9 मार्च, यानी कि आपकी स्किल टेस्ट जो है 6 मार्च से लेकर 9 मार्च तक होने वाली हैं। और आपको फॉर एग्जिट डेट टाइम प्लेस योर एडमिट कार्ड, जो एडमिट कार्ड पे आपको दिया रहेगा उसी टाइम डेट के अनुसार आपको वहाँ पर पहुँचना है जो सेंटर पे आपको दिया जाएगा। ठीक है, आपको यहाँ पर दिया गया है कि यू आर आल्सो रिक्वायर्ड टू ब्रिंग ए एलिजिबल प्रिंट आउट ऑफ द एडमिट कार्ड, लाना ज़रूरी है। और अर्ली यूर हैव नॉट परमिटेड टू इंटर द, आपको स्किल टेस्ट में परमिट नहीं दिया जाएगा। यानी कि इसके अलावा एडमिट कार्ड नहीं लाते हैं तो आपको स्किल टेस्ट के लिए परमिट नहीं दी जाएगी, यानी कि आपको वहाँ पर नहीं दिया जाएगा। तो ये न्यूज़ आप लोगों को बताने के लिए। आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और आपको कोई भी अपडेट सबसे पहले आपको मैं वीडियो बना के प्रोवाइड कर कॉल, जैसा कि मैंने कल भी वीडियो इससे पहले किसी ने डाला था और मैंने सबसे पहले आप लोगों को बताया। तो आप लोगों का काम है कि बस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर दबा के कर दीजिएगा ताकि लोगों को पता चल सके। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।